और गाइस कैसे हैं आप लोग। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आईफोन 12 एंड 12 प्रो यूजर्स के लिए। तो अगर आपके पास एक आईफोन 12 है नॉन प्रो वाला 6.1 इंच वाला मॉडल, या तो अगर आपके पास एक आईफोन 12 प्रो है, तो आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। बिकॉज यहाँ पे एप्पल ने एक फ्री सर्विस प्रोग्राम स्टार्ट किया है, यहाँ पे एक फ्री रिपेयर प्रोग्राम स्टार्ट किया है इन आईफोन्स के लिए। बेसिकली गाइस एप्पल ने डिटरमाइन किया है दैट अ स्मॉल परसेंटेज ऑफ आईफोन 12 यूजर्स एंड आईफोन 12 प्रो यूजर्स जो वो साउंड इश्यूज फेस कर रहे हैं रिसीवर मॉड्यूल में से, बिकॉज रिसीवर मॉड्यूल में कोई ऐसा कंपोनेंट है जो कि वहाँ पे फेल हो रहा है। ये जो अफेक्टेड डिवाइसेस है वो मैन्युफैक्चर्ड है बिटवीन अक्टूबर 2020 एंड अप्रैल 2021। तो अगर आपके पास एक आईफोन 12 है, या तो अगर आपके पास एक आईफोन 12 प्रो है एंड आपको कोई भी टाइप का साउंड का इशू फेस हो रहा है रिसीवर मॉड्यूल में से, रिसीवर मॉड्यूल मतलब जहाँ से हम लोग फ़ोन कॉल्स को रिसीव करते हैं, अगर आपका आईफोन वहाँ से साउंड को एमिट नहीं करता, या तो कभी कभार एमिट करता है लेकिन कभी कभार एमिट नहीं करता, तो आपका जो डिवाइस है वो फ्री रिपेयर के लिए एलिजिबल हो सकता है। आपके अंदर ये वाला जो इशू है वो हो सकता है एप्पल के हिसाब से। तो बेसिकली गाइस अगर आपको ये वाला इशू आता है तो आपको एक्जैक्टली क्या करना है, तो आपको जाना है एप्पल के ऑथोराइज्ड सर्विस सेंटर के अंदर। ऑथोराइज सर्विस सेंटर के अंदर आपका जो डिवाइस है वो चेक किया जाएगा एंड आपके डिवाइस की एलिजिबिलिटी चेक की जाएगी दैट आपका जो आईफोन 12 है या तो 12 प्रो है वो फ्री रिपेयर के लिए एलिजिबल है या फ्री रिपेयर के लिए एलिजिबल नहीं है। तो अगर आपको ये वाले कोई भी इश्यूज फेस हो रहेगा इस साउंड के, तो आपको एप्पल के सर्विस सेंटर में जाना है अपने डिवाइस को बैकअप करके, ताकि एप्पल आपको फ्री रिपेयर जो वो प्रोवाइड कर पाए। यहाँ पे एप्पल ने ये भी बताया दैट ये जो प्रोग्राम है वो वर्ल्ड वाइड प्रोग्राम है, मतलब कोई भी स्पेसिफिक कंट्री के लिए ये प्रोग्राम नहीं है। और ये जो प्रोग्राम है वो आईफोन 12 मिनी एंड आईफोन 12 प्रो मैक्स के यूजर्स के लिए नहीं है, बिकॉज वहाँ पे एप्पल ने डिटरमाइन किया है दैट आईफोन 12 मिनी के जो यूजर्स है, तो आईफोन 12 प्रो मैक्स के जो यूजर्स है वो ये वाले जो इश्यूज है उनको फेस नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा अगर कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी एप्पल ने प्रोवाइड की है, जैसे कि अगर आपको साउंड के इश्यूज फेस हो रहे हैं रिसीवर मॉड्यूल में से, लेकिन आपके फ़ोन के अंदर कोई भी सॉर्ट ऑफ फिजिकल डैमेज है, तो सबसे पहले आपको वो फिजिकल डैमेज को रिपेयर करवाना पड़ेगा। लेट्स से कि आपके फ़ोन के अंदर एक क्रैक्ड स्क्रीन है, तो सबसे पहले तो आपको जो स्क्रीन है उसको फिक्स करवाना पड़ेगा। लेट्स से कि आपके फ़ोन के अंदर जो बैक ग्लास है वो क्रैक हो चुका है, तो आपको सबसे पहले वो जो इशू है वो फिक्स करवाना पड़ेगा। ये जो आपकी फिजिकल डैमेज के इशू है उसका आपको अलग से चार्ज देना पड़ेगा एप्पल को। ये जो प्रोग्राम है आपके आईफोन 12 प्रो या तो आपके आईफोन 12 को सपोर्ट करेगा 2 साल तक फ्रॉम फर्स्ट रिटेल सेल ऑफ यूनिट, मतलब जब से सबसे पहला जो आईफोन 12 है उसका सेल हुआ था, उसका जो रिटेल में जो उसका लॉन्च हुआ था, तब से लेके 2 साल तक ये प्रोग्राम वैलिड रहेगा। इसका मतलब ये नहीं है दैट आपकी वारंटी यहाँ पे एक्सटेंड हो रही है, मतलब 2 साल के अंदर अंदर अगर आपको साउंड के रिलेटेड जो रिसीवर मॉड्यूल में से साउंड अगर आपका एमिट नहीं होता, तो आपको वहाँ पे फ्री रिपेयर्स मिलेंगे 2 साल तक एप्पल की तरफ से। आपको एप्पल का जो सपोर्ट डॉक्यूमेंट है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा, तो वहाँ जाकर जरूर चेकआउट करना है। अगर आपको कोई भी सॉर्ट ऑफ इश्यूज आ रहे हैं तो आप एप्पल के सपोर्ट को डायरेक्टली भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो बस ये था गाइस आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोग को पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप लोग चैनल पर नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो जरूर सब्सक्राइब करना।